जी अपने अंदर की आवाज को कैसे पहचाने? वो बहुत धीमी आवाज होती है, गलत है। बस आप जो करने जा रहे हैं उसमें से गलत है। मन बड़ा जोर करके कहता नहीं है, अब वो दोबारा आपसे नहीं कहेगी। फिर आपको विधान बनाएगी कि यहाँ से चढ़ो, यहाँ से फांद कर जाओ, ऐसे से ऐसे करो, ऐसे से ऐसे, और फंस गए तब कहेंगे मना किया था। तब तुम कहोगे यार हमारे अंदर तो आया था। मन और आत्मा की आवाज को पहचानने के लिए शास्त्र का स्वाध्याय और संत संग अनिवार्य है, जिससे आप ये पहचान पाओ कि ये मन की आवाज है कि आत्मा की आवाज है। मन की आवाज वासना में फंसाने वाली होगी और आत्मा की आवाज मन को अधीन करने वाली होगी। मन की आवाज आपको अधीन करके वासना में फंसा देगी और मन ये बर्दाश्त नहीं करता कि वो किसी के अधीन हो, वो तो सबको अधीन रखना चाहता है। इसलिए आत्मा की आवाज को दबा देता है और अपनी आवाज इतनी जोर कर लेता है कि हमको वही करना पड़ता है जो मन कहता है। अब भजन